नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय, आप देख रहे स्मार्ट टेक्निकल अजय। और आज मैं एक ऐसा माइक लेके आया हूँ दोस्तों, जो कि एक कंडेंसर माइक है या एक यूएसबी माइक बोल सकते हैं दोस्तों, जो कि आराम से इजीली अपने जो पीसी है, लैपटॉप है, जिससे कनेक्ट हो सकता है। वो कि यूएसबी, इसका जो यूएसबी माइक बोलते हैं इसे, यूएसबी माइक, जो कि आराम से यूएसबी से आसानी से इजीली कनेक्ट हो सकता है दोस्तों। तो जो कि ये है मोनो कंपनी का माइक, आप देख सकते हैं मोनो कंपनी का माइक, जो कि इसका मॉडल नंबर है AUA04, जो कि इस तरह का डिज़ाइन कर रखा है। आप आज अपन लगा के बताएंगे। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं दोस्तों जल्दी से, और साथ में इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है दोस्तों वो भी दिखाऊंगा। और जो मैं माइक यूज़ करता हूँ वो बोया M1 माइक यूज़ करता हूँ, तो उसकी ऑडियो में और इसकी ऑडियो में क्या डिफरेंट है दोस्तों। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं सबसे पहले, उसके बाद में दिखाएंगे इसकी ऑडियो टेस्टिंग भी कराएंगे, जिससे इसकी क्वालिटी का पता चलेगा कि कौन सा माइक यूज़ करना चाहिए अपने को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन इसकी अनबॉक्सिंग करना। और आप देख सकते हैं मोनो कंपनी का जो माइक है वो देख सकते हैं मोनो कंपनी का। ये अमेजोन पे भी अवेलेबल है और आप फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है। ये तो 3400 या 3500 के रेंज में अपने को मिल जाएगा। और मैंने इसको देख सकते हैं इस तरीके का मोनो कंपनी का, यहाँ पे इस तरह का लोगो लगा रखा है। और इस तरह से अपन को स्टैंड पे अपने को लगा सकते हैं। इसको मैं आपको पूरा पर दिखाऊंगा कि किस तरीके से अपन लगा सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है इसका मॉडल नंबर AUA04 प्रोफेशनल ऑडियो इनोवेशन। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का डिज़ाइन है। और लुक वाइज पीछे से अपन को दिखाता हूँ मैं। पीछे पर इस तरीके से सेट होगा, वो दिखा हुआ है कि किस तरीके से सेट होगा ये माइक। ये स्टैंड या टेबल पे कसा जाएगा, ये टेबल पर आराम से इजीली इस तरह का लगेगा। और जो भी है इसका वेव दिखा रखा है, फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स पोलर पैटर्न है दिखा रखा है इस तरीके से। और आप देख सकते हैं इस पर यहाँ लिखा हुआ है हाई रेजोल्यूशन सैम्पलिंग रेट, कार्डियोइड पार्लर पैटर्न, प्रोफेशनल साउंड चिपसेट है इसके अंदर, USB 2.0 प्लग एंड प्ले। और यहाँ पर लिखा हुआ है कैपेबिलिटी विथ विंडो एंड MCOS, मतलब जो भी सिस्टम में और मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। और आप 16 mm माइक कैप्सूल है, ये 16 mm का जो डायमंड है, जो ये 16 mm का है। और फुल मेटल कास्टिंग है दोस्तों, कास्टिंग है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है बूम ब्रेम स्टैंड, मतलब इंक्लूडेड इजी टू सेट अप, ये मतलब फीचर दे रखे हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं अपन जल्दी से इसको। तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो आप ओपन करने पर आप देखेंगे इस तरीके से यहाँ पर लिखा है मोनो कंपनी का एक मैनुअल डायरी दी है, जिसमें आप देख सकते हैं मैनुअल डायरी स्टार्ट। तो इस तरीके से अपन सेटअप कर सकते हैं टेबल पे। और अभी चलो स्टार्ट करते हैं अपन, इसको खोल देते हैं। आप देख सकते हैं ये माइक के ऊपर लगेगा बफ है, जो कि आराम से अपनी हवा को माइक से टकराने से रोकेगा, इसमें क्वालिटी आवाज़ देखेगा। तो चलिए अपना फर्स्ट निकाल लिया मैंने। और ये भी वही है एक तरह से मोनो कंपनी का, इस पर लोगो लगा हुआ है, देख सकते हैं इस तरह का मोनो कंपनी का। और अपन यहाँ पे इसको अच्छे से लगाएंगे। तो आपने देखा सेकंड। और अब इससे स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं ये एक USB केबल है, जो कि अपने सिस्टम, कंप्यूटर, लैपटॉप में भी कनेक्ट हो सकती है आराम से इजीली। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का USB केबल है। और उसके बाद में आता है अपना ये एक माइक लगेगा इसके अंदर। आप देख सकते हैं माइक किस तरीके से लग जाएगा इजीली। इस तरीके का माइक लगाने का है ऑप्शन। और ये टेबल पे कसने का ऑप्शन है। इसके बाद में आ जाता है ये इसका एक तरह से अपने को माइक को अपन रोटेट कर सकते हैं, किस तरह से अपने को इजीली घुमा सकते हैं। और यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकने का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे कम ज़्यादा टाइट करना है, टाइट करना नहीं करना है, एकदम स्थिर करने का भी ऑप्शन है इसमें। तो चलिए अपन अब आगे करते हैं कार्यक्रम स्टार्ट। तो मैं करता हूँ आगे का, इसको सेट करते हुए दिखाऊंगा मैं कि किस तरीके से मैं सेट करूँगा। और अपना जो मोनो कंपनी का जो माइक है वो आप देख सकते हैं दोस्तों, कितना स्वीट लग रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितना एकदम परफेक्टली मोनो कंपनी का लोगो के साथ में है। और माइक इस तरह का है, ऊपर इस जाली टाइप में है और इस तरह का डिज़ाइन कर रखा है।
नीचे से आप देख सकते हैं इस तरीके का है। मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों ये मोनो कंपनी का माइक। चलिए इसको सेट करते हैं, इसको सेटअप करते हैं और फिर दिखाते हैं आपको किस तरीके का माइक है और इस तरीके से डिज़ाइन है ये माइक। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले अपन माइक लगाएंगे यहाँ पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें बहुत इजीली नहीं जाएगा ये। तो अपने को क्या करना है दोस्तों फ्रेंड्स, यहाँ पे ये दे रखे ना दोस्तों, तो ये ऐसे इस तरीके से लगाने का है। इसको दोनों को प्रेस करना पड़ेगा। तो ऐसे प्रेस करेगा तो इससे इजीली चला जाएगा। इस तरह से अंदर के प्रेस करना है दोस्तों, तो अपना इस तरीके से डिज़ाइन हो जाएगा और इस तरीके से लग जाएगा दोस्तों। तो अब मैंने देखा इजी तरह से मैंने लगाया इसको। इस दोनों को ऐसे अंदर की तरफ प्रेस करना है दोस्तों, तब ऑटोमेटिक लग जाएगा, मतलब ये प्रेस होकर लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने फर्स्ट इस तरह से लगाया मैंने। उसके बाद में अपने को यहाँ पर दोस्तों जो ये स्टैंड दे रखी है दोस्तों, आप देख सकते हैं स्टैंड को इसके अंदर लगाना है दोस्तों। ये इस तरह की लंबी स्टैंड है, आप देख सकते हैं इस तरह की लंबी स्टैंड को इसके अंदर लगाना है। इसके अंदर ये जो टेबल पे लगता है दोस्तों, तो मैं इसको अंदर इजीली डाल दूंगा यहाँ से। फिर इसको ऐसे कस देना है दोस्तों। अब देखते हैं और ये टेबल पे इस तरीके से लग जाएगा। इसको ऐसे करेंगे इस तरह से लग जाएगा दोस्तों। अब आगे का सेटअप है आगे का सेटअप है दोस्तों ये इस तरीके का ये तो अब ये यहाँ पे लगेगा दोस्तों। अभी देखते हैं किस तरीके से लगाता हूँ मैं, आप देखना दोस्तों। मैंने यहाँ पे इसको कसा है सबसे पहले, फिर मैंने को इसको इजीली इस तरीके से कनेक्ट किया मैंने इसको, और अब माइक के इस तरह से लग गया है। ये माइक को सीधा जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। माइक को इस तरह से लग गया है ये, और आप देख सकते हैं इस तरह से कनेक्ट हो चुका है। अब सिर्फ इसमें कुछ नहीं करना दोस्तों। अब जो ये USB केबल है वो लगाना है। सिर्फ ये USB केबल है, ये माइक में लगेगी माइक में, और ये PC में लगेगी दोस्तों। तो आप देख सकते हैं इस तरह से लगी हुई है, और माइक भी अच्छा लग रहा है। यहाँ देखो इस तरह से डिज़ाइन है ये। वाह, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है माइक। बोया M1 माइक की वॉइस, तो अभी आप सुन सकते हैं बोया M1 माइक की वॉइस। तो चलिए मैं अब जो मोनो कंपनी का जो माइक है मैं उसकी आवाज़ सुनाता हूँ। 1 2 3। अब तो हाँ जी फ्रेंड्स, अभी आप सुन सकते हैं मोनो कंपनी का जो माइक, उसकी आवाज़ सुन सकते हैं और बता सकते हैं कि कैसी डिफरेंस आवाज़ है। और तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अजय, आप देख रहे हैं टेक्निकल अजय, और मेरा नाम अजय। आप एक मोनो कंपनी का जो माइक है उसकी वॉइस सुन रहे हैं। अभी मोनो कंपनी का जो माइक है उसकी आवाज़ सुन रहे हैं। तो चलिए मैं वापस से एक बार स्विच करता हूँ और आपको सुनाता हूँ बोया M1 माइक की वॉइस। 1 2 3। तो हाँ जी फ्रेंड्स, अभी आप सुन रहे हैं वापस से बोया M1 माइक की आवाज़। तो आप बता सकते हैं बोया M1 माइक की आवाज़ कैसी है। और अभी आप वापस से मैं स्विच करता हूँ और आपको बताता हूँ कि मोनो कंपनी का माइक की आवाज़। तो 1 2 3। तो दोस्तों अभी आप सुन रहे हैं मोनो कंपनी के माइक की आवाज़, और आप देख सकते हैं ऑडियो में डिफरेंस पता कर सकते हैं कि कौन सी वॉइस अच्छी बेस्ट है आपको, या मोनो कंपनी का माइक ही बेस्ट है, या बोया M1 जो बोया M1 माइक है वो बेस्ट है। तो आप अभी डिफरेंस पता कर सकते हैं। अभी जो वॉइस सुन रहे हैं आप मोनो कंपनी का माइक की आवाज़ सुन रहे थे, और इससे पहले जो जितनी देर इसके वॉइस नहीं आ रही थी वो बोया M1 माइक की आवाज़ थी सारी। और अभी आप सुन रहे हैं मोनो कंपनी का माइक जिसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं, और अभी डिफरेंट पता कर सकते हैं आप। तो ठीक है दोस्तों, मैंने इसकी ऑडियो टेस्टिंग करवाई है, और अभी आप सुन सकते हैं मोनो कंपनी के माइक की आवाज़। तो ठीक है दोस्तों, ऐसे अच्छी वीडियो लाता रहूँगा, अच्छे माइक लाता रहूँगा दोस्तों। क्या इसमें वो आया क्या? तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैं हवा एकदम ज़्यादा फेंक के देखा तो जाली काम कर रही नहीं कर रही, आप ये भी चेक कर सकते हैं। तो आप देखना, और
ठीक है दोस्तों, ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो लाता रहूँगा दोस्तों। और अभी आप मोनो कंपनी की आवाज़ इसकी सुन सकते हैं, आप बता सकते हैं कि बेस्ट आवाज़ है या नहीं है। तो ये आपको पड़ जाएगा 3500 रुपये तक का ये माइक, 3400-3500 के बीच में मिल जाएगा आपको। और मुझे तो ये मैंने अभी तक इसकी आवाज़ टेस्टिंग नहीं की है, अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो मुझे रिकॉर्ड करने के बाद में पता चला कि कैसी इसकी वॉइस है। ठीक है दोस्तों, ऐसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अच्छे से धमाकेदार वीडियो में। तो आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को, और अपने दोस्तों को बताइए अगर आपको ये माइक चाहिए तो परचेज करना नहीं चाहिए, आप डिफरेंस देख सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।